हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आई हूँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ इस पौधे की पत्तियों के रस से करें फेफड़े की सफाई और अस्थमा का सफाया। जानिए कैसे। आज मैं आपके लिए जो टॉपिक लेके आई हूँ वो फेफड़ों की सफाई व अस्थमा को दूर करने के बारे में है। इस पौधे की पत्तियों के रस से सफाई किया जा सकता है फेफड़ों की व अस्थमा का। फेफड़े हमारे शरीर का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है जो हमारे शरीर में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, क्योंकि जीवित रहने के लिए सांस लेना बहुत ही जरूरी है और इसके लिए हमारे फेफड़े का सेहतमंद होना बहुत ही जरूरी है। लेकिन आजकल का दूषित वातावरण व दूषित भोजन हमारे फेफड़ों का दुश्मन बन गया है। लेकिन कई लोगों को तो धूम्रपान करने की भी आदत होती है और जिसकी वजह से हमारे फेफड़े बहुत जल्द खराब हो जाते हैं और कई बार फेफड़ों में काफी मात्रा में कफ व गंदगी जमा हो जाती है, जिसकी वजह से हमें बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। मगर इन सभी परेशानियों से बचने के लिए मैं आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बताऊंगी जो न केवल आपके फेफड़ों की सफाई करता है बल्कि आपके फेफड़ों में जमा गंदगी भी बाहर निकाल फेंकेगा। इस पौधे का नाम है अड़ूसा, जो रोगाणुरोधी पश्चिमी जंगलों में पाया जाता है। इसका पौधा 4 से 10 फुट तक ऊंचा होता है। इसके पत्ते शेर के मुख की तरह खुले होते हैं। ये स्वाद में कड़वा कशैला होता है। अड़ूसा में जीवाणुरोधी व रोगाणुरोधी गुण होते हैं। अड़ूसा ब्रोंकाइटिस में भी बहुत अधिक फायदेमंद होता है। तो आइए जानते हैं कि अड़ूसा की पत्तों का प्रयोग आपको कैसे करना है। सबसे पहले जानते हैं इस नुस्खे को बनाने की सामग्री। 1 चम्मच अड़ूसा के पत्तों का रस, दूसरा 1 चम्मच शहद। अब जानते हैं नुस्खे को बनाने की विधि और प्रयोग करने का तरीका। अब इन दोनों को अच्छी तरह मिक्स कर लें और इस औषधि का 1 चम्मच रोगी को हर 4 घंटे के अंदर में दे। इससे खांसी में बहुत तेजी से लाभ होगा, साथ ही हमारे फेफड़ों में जमा सारी गंदगी बाहर निकल आएगी। वैसे भी भारत में ज्यादातर खांसी की दवाइयों में अड़ूसा का ही इस्तेमाल किया जाता है। इससे अस्थमा के रोगी को बहुत ही अधिक फायदा मिलता है, क्योंकि अड़ूसा में ऐसा कंपाउंड पाया जाता है जो सांस लेने की प्रक्रिया को आसान बना देता है। अगर किसी को सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो वो इस औषधि का प्रयोग जरूर करें। तो दोस्तों, आप भी इस औषधि का उपयोग करके अस्थमा की बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं और साथ साथ अपने फेफड़ों की सफाई भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंढ रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ। मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू उपचारों के साथ, जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें। थैंक यू।